इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। एमकोफ हर्बल खांसी सिप 14 से अधिक आवश्यक जड़ी बूटियों से बना एक शक्तिशाली हर्बल खांसी का उपाय है। ये हर तरह की खांसी से बचाव और इलाज में मददगार है। ये संक्रामक खांसी, एलर्जी वाली खांसी, गीली खांसी, धूम्रपान करने वालों की खांसी, सूखी खांसी और गले में खराश से प्रभावी राहत प्रदान करता है। इसके अलावा यह इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पर भी काम करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। 1. यह मधुमेह रोगियों के लिए आदर्श है। 2. किसी भी तरह की खांसी जैसे एलर्जी वाली खांसी, गीली खांसी, धूम्रपान करने वाली खांसी, सूखी खांसी और गले में खराश से तुरंत राहत देता है। 3. तुलसी, आंवला, हल्दी, काली मिर्च जैसी प्राकृतिक जड़ी बूटियां इम्यून सिस्टम को तेजी से बूस्ट करेंगी। 4. एंटी दमा, एंटी माइक्रोबियल, एंटी एलर्जी, एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन का प्रतीक है। 5. सुखदायक प्रभाव, एनाल्जेसिक क्रिया की सुविधा देता है और कफ सप्रेसेंट के रूप में काम करता है। 6. यह म्यूकोकाइनेटिक और म्यूकोलिटिक गुण प्रदान करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।